हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, आई वेलकम यू ऑल इन माय ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म ऑफ क्रैक ग्रेड बी। इन द सीरीज ऑफ मोस्ट इंपॉर्टेंट स्कीम्स फॉर नबार्ड ग्रेड ए फेस टू एग्जाम, टुडे आई हैव सेलेक्टेड सम इंपॉर्टेंट स्कीम फॉर मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट विच वॉज करेंटली इन न्यूज। सो वॉट इज अवर फर्स्ट स्कीम फॉर टूडे इज एक्सेसिबल इंडिया कैंपेन, दैट इज कॉल्ड AIC इन शॉर्ट। What is the main objective of the scheme is to make a barrier free and conducive environment for Divyangjan all over the country. And what are the main components? Government is going to build a environment that is accessible for these Divyangjan people. They are going to introduce some changes in the transportation system that are user friendly for Divyangjan people, and information and communication system is also going to develop for these Divyangjan people. For example, in transportation system, government is going to develop some toilet which are user friendly for these Divyangjan peoples. And what who is the implementing agency for this? Department of Empowerment for Person with Disability is a implementing agency, and it is collaborating with Ministry of Home, Ministry of Health and Family Welfare, Ministry of Information and Broadcasting, and Ministry of Tourism for this. What are the key facts? Friends, government is a signatory for this UNCRPD, that is called United Nations Convention on the Right of Person with Disabilities. Government ne isme 2007 mein sign kiya tha. So due to signatory of this, and government has introduce a act that is called Person with Disability Equal Opportunities Protection of Right and Full Participation Act 1995. Under this act, there are some sections 44, 45 and 46 categorically provide for non-discrimination in transport, non-discrimination on the road and non-discrimination in built environment respectively. So person with who have some disabilities, government is going to develop, and they are trying to make some environment that are accessible for these people. They are going to develop some transportation system which are user friendly for these Divyangjan people, and they are going to develop some information and communication system for this Divyangjan people. Just like Braille system government is going to introduce in many areas, in many government offices and government area. It is a good campaign for the people who have some disability in any type, in any form. So friends, what is our next scheme for today? Is the next scheme is Deen Dayal Disabled Rehabilitation Scheme. What is the main objective of scheme? To create an enabling environment to ensure equal opportunities, equity, social justice and empowerment for the person which have some disabilities, and to encourage voluntary action for ensuring effective implementation of the Right of Person with Disability Act 2016. देखिए इसके सेलेंट फीचर, पहले इसकी इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी देख लेते हैं. डिपार्टमेंट ऑफ एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विद डिसेबिलिटी अंडर मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस इज द इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी. 1999 में गवर्नमेंट ने इसको लॉन्च किया था. देखिए इसमें मैं आपको इन शॉर्ट बता देता हूँ कि गवर्नमेंट जो है कुछ फाइनेंशियल असिस्टेंस देगी एनजीओस को. एनजीओस क्या करेंगी, जो पर्सन है फिजिकली हैंडीकैप, वो उनको डेवलप करेगी फॉर डेली लिविंग स्किल्स में, एजुकेशन में, स्किल डेवलपमेंट ओरिएंटेड टुवर्ड्स एम्प्लॉयबिलिटी और ट्रेनिंग एंड अवेयरनेस जनरेशन में. देखिए जो पर्सन्स डिसेबिलिटी से जूझ रहा है, लड़ रहा है, उनको डेवलप करेगी ताकि वो अपनी लाइवलीहुड को इम्प्रूव कर सके, कुछ पैसा कमा सके, कुछ अपने सेल्फ डेवलपमेंट के लिए कुछ ऐसा कर सके ताकि वो अपने जीवन को आत्मसम्मान के साथ जी सके. What is our next scheme for today is Rashtriya Vayoshari Yojana. It is called RVY in short. Friends, what is the main objective of the scheme is for providing physical aids and assisted living devices for senior citizens belonging to the below poverty line category. And what is the implementing agency? देखिए ALMICO. ये क्या है, ये एक PSU है under Ministry of Social Justice and Empowerment के बीच में, जो
क्या करेगी, इन जो डिवाइसेस हैं या लिम्स हैं उनको मैन्युफैक्चर करेगी, और फंडिंग कहाँ से आएगी, सीनियर सिटीजन वेलफेयर फंड से इस स्कीम को फंड किया जाएगा। वो आर द बेनिफिशरीज, सीनियर सिटीजन मस्ट बिलोंग टू द बीपीएल फैमिली, दिस इज द प्री कंडीशन फॉर दिस स्कीम। और जो इसका डेटा होगा, जिन ओल्ड एज जिन बेनिफिशरीज जो बेनिफिशरीज अपनी पेंशन ले रहे हैं अंडर द नेशनल सोशल असिस्टेंस स्कीम, वहां से गवर्नमेंट इसका डेटा उठाएगी। और एट स्टेट एंड यूटी लेवल गवर्नमेंट क्या है, हर डिस्ट्रिक्ट में एक कमेटी फॉर्म करेगी, जिसको जो है वो चेयर्ड बाय डिप्टी कमिश्नर और डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर लेवल। तो वो जो लोग हैं, ये जो कमेटी है, इन कमेटी से जो लोग आइडेंटिफाई होंगे वो भी इसके बेनिफिशरीज हो सकते हैं। और गवर्नमेंट कोशिश करेगी कि 30% बेनिफिशरीज जो हैं वो वुमेन हो किसी भी एक डिस्ट्रिक्ट से। अब इसके साइलेंट फीचर्स को देख लेते हैं फ्रेंड्स। मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, 60 साल के लोग और जो ब्लू पॉवर्टी लाइन से बिलोंग करते हैं उनको डिवाइसेस दी जाएंगी, जस्ट लाइक वॉकिंग स्टिक्स, एल्बो क्रचेस। इसके अलावा जिनको मल्टीपल डिसेबिलिटीज हैं उनको उनके डिसेबिलिटीज के हिसाब से डिवाइसेस दी जाएंगी। डिवाइसेस विल बी डिस्ट्रीब्यूटेड इन द कैंप मोड एंड एल्मिको, या जो मैंने आपको बताया था कि जो एक पीएसयू है मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस के अंडर में, वो 1 साल का फ्री मेंटेनेंस भी देगी, जो एड और असिस्टेड डिवाइस इन लोगों में डिस्ट्रीब्यूट की गई है। ठीक है फ्रेंड्स, इसके आगे देखते हैं अगली स्कीम क्या है। हमारी नेक्स्ट स्कीम है स्वच्छता उद्यमी योजना। देखिए, ये स्कीम जो है मेनली बनाई गई है सफाई कर्मचारी और लिबरेटेड मैनुअल स्कैवेंजर्स के लिए, ताकि वो प्रमोट कर सकें क्लीनलीनेस को। वो कैसे करेंगे, देखिए पहले तो देख लेते हैं इसको इंप्लीमेंट कौन करेगा। नेशनल सफाई कर्मचारी फाइनेंस एंड डेवलपमेंट कॉरपोरेशन है इसकी इंप्लीमेंटिंग एजेंसी। इसमें गवर्नमेंट जो है अपने दो ऑब्जेक्टिव्स को पूरा कर रही है, एक तो सफाई कर्मचारियों को और मैनुअल स्कैवेंजर्स को इंक्लूडिंग वुमेन उनको एंटरप्रेन्योर बनने का मौका दे रही है। दूसरा, इसमें कंसेशन लोन दिया जाएगा फॉर वायबल कम्युनिटी टॉयलेट प्रोजेक्ट्स, सैनिटेशन रिलेटेड व्हीकल्स टू कलेक्टेड द गार्बेजेस एंड टू कंसोलिडेट ऑनगोइंग एफर्ट्स फॉर रियलाइजिंग द ऑब्जेक्टिव ऑफ द स्वच्छ भारत अभियान। देखिए, इसमें गवर्नमेंट कंसेशन लोन देगी इन सारे कम्युनिटी टॉयलेट प्रोजेक्ट्स के लिए, और कोई भी ऐसा काम जो स्वच्छ भारत अभियान को पूरा करने के लिए अग्रसर होगा उनके लिए भी गवर्नमेंट लोन देगी। किनको? सफाई कर्मचारी को और मैनुअल स्कैवेंजर्स को। ओके, तो अब अगली स्कीम देखते हैं फ्रेंड्स। अवर नेक्स्ट स्कीम फॉर टुडे इज असिस्टेंस टू डिसेबल्ड पर्सन फॉर परचेज फिटिंग ऑफ एड्स एंड अप्लाइसेस। इसमें गवर्नमेंट द इसका मेन ऑब्जेक्टिव इज टू प्रोवाइड लेटेस्ट एंड मॉडर्न एड्स एंड असिस्टेड डिवाइस टू द दिव्यांगजन टू प्रमोट देयर फिजिकल, सोशल एंड साइकोलॉजिकल रिहेबिलिटेशन एंड टू एनहेंस देयर इकोनॉमिक पोटेंशियल। देखिए, मेजर एड एंड असिस्टिव डिवाइसेस टू बी डिस्ट्रीब्यूटेड अंडर एडीआईपी स्कीम आर मोटराइज्ड ट्राइसाइकिल्स, ट्राइसाइकिल्स कन्वेंशनल, व्हीलचेयर, क्रचेस, वॉकिंग स्टिक्स, ब्रेल किट्स, ब्रेल स्लेट्स, हेयरिंग एड्स, ईटीसी। फ्रेंड्स, एक और इंफॉर्मेशन है, ग्वालियर डिस्ट्रिक्ट ऑफ मध्य प्रदेश हैज टेकन इनिशिएटिव टू बिकम द फर्स्ट दिव्यांग मित्रा डिस्ट्रिक्ट ऑफ द कंट्री। एल्मिको मैंने आपको प्रीवियस स्लाइड में बताया था, एल्मिको इज अ पीएसयू अंडर द मिनिस्ट्री ऑफ एसजे। वो इस एजेंसी जो एजेंसी है वो इसकी इंप्लीमेंटिंग एजेंसी है, यानी कि जो डिवाइसेस होंगी वो इस एल्मिको में मैन्युफैक्चर होंगी, और इन जो बेनिफिशरीज हैं जो या जो एलिजिबल पर्सन है उनके अंदर डिस्ट्रीब्यूट होगी। तो ये सारी की सारी स्कीम थी फ्रेंड्स जो करंटली न्यूज में थी। फ्रेंड्स, ये सारे के सारे कोर्सेज हम अपने यहाँ डिजाइन करते हैं इन सारे के सारे रिसोर्सेज से, और 80-85% क्वेश्चंस जो हैं हमारे इन कोर्सेज से आपको इन एग्जाम्स में मिल जाते हैं। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर ये बात नहीं कह रहा कि हम डायरेक्टली हमारे कोर्सेज से क्वेश्चंस मिल जाते हैं, वी प्रोवाइड यू मटेरियल, पढ़ना आपको है, समझना आपको है, वी आर गिविंग यू द वे ओनली। पिछले कुछ सालों में फ्रेंड्स हमने ये अपने यहाँ से इतने सारे सिलेक्शंस दिए हैं, और ये हमारे स्टार परफॉर्मर हैं जिन्होंने हमारे सोर्सेस को, जिन्हें उन्होंने हमारे मटेरियल को पढ़ के सफलता पाई है, और ये सारे के सारे कोर्सेज हम अपने यहाँ डिजाइन करते हैं। तो फ्रेंड्स, थैंक यू एंड हैप्पी लर्निंग। पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए।